कुछ आवाज आई आपको? आई थिंक आपको नहीं आई होगी बट आई कैन हियर दैट. सो व्हाट हैपेंड वाज, मैंने जब ये फ़ोन परचेस किया S23 एंड सेम डे जब ये मैंने इसको अनबॉक्सिंग किया, इसको नॉर्मल चार्ज किया और सेटिंग वगैरह कर दी. नेक्स्ट डे जब व्हेन आई वोक अप एंड मैंने इसको थोड़ा सा लिफ्ट किया, मूव किया ये डिवाइस को, तो मुझे कुछ इसमें से नॉइज आया था. एंड देन व्हाट हैपेंड कि मैंने इसको जब वो नॉइज मुझे आया, देन मैंने इसको थोड़ा सा जो डिवाइस है इसको मैंने थोड़ा सा शेक मूव किया इन शॉर्ट, राइट. तो इसमें से काफी ज्यादा आवाज आ रही थी फ्रॉम द डिवाइस, एक टक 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 सॉर्ट ऑफ अ साउंड, ठीक है. तो जब ये आवाज मुझे आई हर्ड दैट दिस साउंड फ्रॉम द डिवाइस, मतलब डिवाइस के अंदर से आ रही थी, तो ऐसा लग रहा था लिटरली जैसे कुछ डिवाइस के अंदर कोई कंपोनेंट एक तो लूज हो गया है या तो कोई डैमेज है, टूट गया है, जिसकी वजह से ये जो है डिवाइस में वो कंपोनेंट की आवाज आ रही है. एंड देन ऑफ कोर्स अगर आप इतना कोई कॉस्टली डिवाइस बाय करोगे एंड देन ऐसा कुछ होता है तो आपकी तो मतलब समझ रहे हो राइट क्या होगा कंडीशन. तो सेम थिंग हैपेंड. एंड देन ऑफ कोर्स द नेक्स्ट स्टेप व्हाट वन थिंग्स ऑफ इज लाइक वो सारा अपने को दिखने लगता है राइट, कि भाई सर्विस में जाओ, वो वापस भेजो, डेटा हटाओ, ऑल दोस थिंग्स. काफी ज्यादा वो इश्यूज रहते हैं. नो वन वुड वांट दैट टू हैपन. So of course, first step I went on internet and started searching on this thing, that this sound or rattling sounds to be specific, right? एक तरीके का rattling noise इसमें से आ रहा था, साउंड आ रहा था. तो जब मैंने सर्च किया तो कुछ मुझे सेम चीजें रिपोर्टेड मिली काफी लोगों से. मे बी जो लोग काफी पहले से ही फोन्स कुछ यूज कर रहे हैं लेटेस्ट वाले, तो मे बी उनको पता होगा ये चीज, मुझे पता नहीं थी राइट. तो इसमें मुझे 2 आर्टिकल्स मिले पोस्टेड ऑन सैमसंग्स वेबसाइट इटसेल्फ, ब्लॉग्स थे इन शॉर्ट यू कैन से, जिसमें क्लियरली मेंशन हुआ था कि अगर आपके फोन से कुछ रैटलिंग नॉइज आती है तो डोंट वरी, दैट इज नॉर्मल. यहाँ पे वैसा लिखा हुआ था उन्होंने, ठीक है. और उसका जो एक्सप्लेनेशन था उसमें जो लिखा है ब्लॉग पोस्ट में, वो दैट इज देयर इज अ कंपोनेंट एंड अ फीचर कॉल्ड OIS, a feature called optical image stabilization, OIS. इसमें क्या होता है इन शॉर्ट की, एक इसमें जो छोटा कंपोनेंट है वो एनर्जाइज होता है, दैट इज नथिंग बट इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो. तो वो जब एनर्जाइज होता है तब वो लेंस में काम करता है, ठीक है. लेंस के साथ काम करता है एज इन वो आपका जब भी आप फोटो क्लिक करने का ट्राई करोगे और जब आपका हैंड शेक होगा राइट, तब वो लेंस को एडजस्ट करता है विद दैट इलेक्ट्रोमैग्नेट, ताकि यू गेट अ गुड पिक्चर. दैट इज OIS, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन. तो ये उसमें एक्सप्लेनेशन लिखा था. बट देन ऑब्वियसली हाउ वुड आई लाइक कंसिडर दैट राइट. तो मैंने फिर ऑफकोर्स सपोर्ट में फोन किया, उन्होंने भी सेम मुझे एक्सप्लेनेशन दिया. बट व्हाट ही सेड वाज कि आप स्टिल एक बार सर्विस सेंटर में, इफ यू आर स्टिल डाउटफुल यू कैन चेक विद सर्विस सेंटर. तो ऑब्वियसली 15 डेज का विंडो है आई थिंक इसमें रिप्लेसमेंट के लिए डिवाइस. तो एंड इतना कॉस्टली डिवाइस है, इतना कौन रिस्क लेगा राइट. तो ऑब्वियसली फिर मुझे नेक्स्ट डे या डे आफ्टर दी नेक्स्ट मुझे जाना पड़ा सर्विस सेंटर ढूंढ के लोकली. वहां पे मुझे वो मैंने सेम चीज दिखाई, तो उनके पास और एक पड़ा हुआ था S23, उन्होंने सेम चीज मुझे वो शेक करके भी दिखाया फोन, एंड दे ऑल्सो लाइक सेम नॉइज उसमें से भी आ रहा था. फिर वो टेक्निकल बंदे से बात करी तो वो उसने मुझे S23 अल्ट्रा भी दिखाया. उसमें भी सेम ज्यादा रादर आई वुड से बहुत ही ज्यादा उसमें से तो वो रैटलिंग नॉइज आ रही थी. सेम चीज OIS ही उसने रीजन मुझे बताया, टेक्निकल रीजन. सो ये चीज है. अगर आपके भी डिवाइस में सेम चीज हो रही है तो कमेंट में बता के प्लीज बताइए आप भी कि ये हो रहा है कि नहीं हो रहा है आपके डिवाइस के साथ. मैंने एक फ्रेंड के साथ चेक किया जिसके पास S24 अल्ट्रा है, तो ही सेड कि उसके डिवाइस के साथ ऐसा नहीं हो रहा है. तो आई एम नॉट श्योर कि एग्जैक्टली क्या है, कौन से मैन्युफैक्चर है, कौन से मॉडल में ये है. अगर किसी के पास S24 है तो आप सारे ये सीरीज में जिसके पास भी जो भी है आप प्लीज इसमें एक्सप्लेन करो, कमेंट में बताना कि अगर ये आपके साथ भी हो रहा है. बट अगर ये हो रहा है जनरली लाइक आई एम अभी तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ये चीज एक्सेप्ट कर लिया बिकॉज ऑफ अ कंपोनेंट दैट्स हैपनिंग. सो आई थिंक दैट्स नॉर्मल. एंड अनदर आप दूसरा है कि इसको ऐसे भी चेक कर सकते हो कि अगर आपने जैसे ही कैमरा ऑन किया तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स एनर्जाइज हो जाएंगे एंड देन आपको वो आवाज नहीं आएंगी इफ यू सी. तो आप वो टेस्ट कर सकते हो. So do share your thoughts on this, and if you have liked the information, please do like, share and subscribe. Thank you so much.